हेलो व्यूवर्स, आज हम ट्रेडिशनल मेथड यूज़ करके टॉवल ड्राई कैसे करते हैं देखेंगे। इनके बाल गीले हैं, अभी इन्होंने हेयर वॉश किया है, तो हम क्या करेंगे, टॉवल को लेकर ऐसे पार्टिंग करते हुए बाल को ऐसे पोंछेंगे। इससे क्या होगा, जो भी हमारे रूट्स में पानी रहेगा वो टॉवल सोख लेगा। ये बहुत पुराना मेथड है जो हम हर कोई करते हैं। ये रिक्वेस्टेड वीडियो है इसलिए मैंने बनाया है इसे। बाल जब गीले होते हैं तो कमज़ोर होते हैं तो आराम से, इसलिए हम पहले ऊपर की ओर ऐसे पार्टिंग करते हुए पूरे पानी को ऐसे पोंछ देंगे। अब बाल को दो में ऐसे डिवाइड करेंगे और टॉवल की मदद से हम पानी को झटक देंगे। इधर की ओर भी ऐसे ही करेंगे। अब सारे बाल को ऐसे साइड में ले लेंगे। अब सारे बाल को ऐसे आगे की ओर डालें। अच्छे से बाल को टॉवल से ऐसे हम पोंछेंगे। जब भी आपको बाल सुखाना होता है तो आप फ़ैन की हवा में बैठकर ना सुखाएं, धूप में खड़े हो जाएं और बाल को सुखाएं। इससे बाल अच्छे से सूख जाएंगे। अब हम हाथ को ऐसे बालों के नीचे से ले जाएंगे। ऐसे करने से जल्दी से बाल सूख जाते हैं।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करना ना भूलें, कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो मैंने मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में छोड़ा है, आप उस नंबर की मदद से मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप एक बार मेरे डिस्क्रिप्शन को या अबाउट को चेक करिए। अब हम टॉवल से बालों को ऐसे रैप करते हुए अच्छे से ऊपर की ओर बांधेंगे। ऐसे करने से सारे बाल अच्छे से सूख जाएंगे, जो भी एक्सेस वाटर रहेगा वो टॉवल में आ जाएगा। और ऐसा बांधकर आप इसे आधे घंटे के लिए या 20 मिनट के लिए छोड़ दें, फिर उसके बाद में आप हेयर स्टाइल बना लें। तो व्यूवर्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।